सेंटीमीटर। निपल और निपल के बाद एरियोला, एरियोला के बॉर्डर के जस्ट नीचे आपको मिटरल साउंड मिलता है। क्लासिकल एग्जाम्पल, सब भूल जाओ तो याद रखो कि मिटरल साउंड कहाँ, जस्ट एरियोला के नीचे, ब्लैक स्पॉट के नीचे, तो वहां आपको आएगा मिटरल साउंड। और अगर एनाटॉमिकल याद रखना है तो जस्ट यही मिड क्लेविकुलर लाइन, जो ऊपर भी था मिड क्लेविकुलर लाइन, नीचे भी मिड क्लेविकुलर लाइन, पॉइंट क्या था, फिफ्थ टू सिक्स्थ आईसीएस, यहाँ 2 to 3 आईसीएस था, यहाँ इसी का दुगना कर दीजिए, 6th आईसीएस, 5th to 6th आईसीएस। और ट्राइकस्पिड की बात करें तो जस्ट लेटरल साइड ऑफ द स्टर्नम एट 4th आईसीएस, 4th to 5th आईसीएस, लेकिन जस्ट लेटरल साइड ऑफ द स्टर्नम। क्लियर? तो ये नहीं, मिटरल साउंड लेफ्ट साइड, एरोटिक साउंड कहाँ मिल जाएगा, लेफ्ट पे, एरोटिक राइट पे मिलेगा। तो ये है ऑस्कल्टेटरी एरिया। कार्डिया के लिए ऑस्कल्टेटरी एरिया जरूरी है, नहीं तो अब मान लो इस वॉल्व में स्टेनोसिस हो, यहाँ स्टेनोसिस हो जाए, मतलब नैरो हो जाए। अब यहाँ से जब ब्लड निकलेगा तो बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन के साथ ब्लड निकलेगा, यहाँ कठिनाई से ब्लड निकलेगा, तो यहाँ वॉल्व से फ्रिक्शनल साउंड आएगा, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, मरमर, अप्राकृतिक साउंड है। अब अगर इसके कारण से S1 में, इसके कारण से अगर प्रॉब्लम आएगी, साउंड अगर अप्राकृतिक आएगा, मरमर साउंड आएगा, तो आपको कैसे पता चले कि ये ट्राइकस्पिड मरमर है? कैसे आप नोट करें, कैसे आपको पता चले कि ये ट्राइकस्पिड मरमर है? कैसे पता चलेगा बताओ? हाँ, जो एनाटॉमी हम लोग पढ़ रहे हैं वो इसलिए पढ़ रहे हैं कि आप जितने वॉल्व हैं सब पे ट्राई करते हैं, और जो हम एग्जामिनेशन रूट तय करते हैं वो होता है जेड फार्मूला। इसको हम लोग क्या कहते हैं, वैसे मेरा नाम दिया हुआ है जेड फार्मूला, बुक्स में नहीं मिलेगा, जेड फार्मूला यूज कर सकते हो। जेड फार्मूला क्या है, आप इसको एक यहां रखते हैं, फिर आप कहां चले जाते हैं, यहां, फिर आप कहां चले जाते हैं, यहां, फिर आप कहां चले जाते हैं, यहां। दिख रहा है जेड आपको? या क्लियर नहीं दिख रहा है? जेड फॉर्मूला, तो ये क्या है, ये है जेड फॉर्मूला। आप स्टेथो रखें, किसी का भी कार्डिया जब एग्जामिन कर रहे हैं तो आप कहाँ, यहाँ सेकेंड आईसीएस मिड क्लेविकुलर, फिर यहाँ आए, फिर यहाँ आए, और फिर यहाँ आए, जेड हो गया। और धीरे धीरे आपको पता चल जाता है कि कहाँ रखना है, तो जेड फॉर्मूला हो गया। तो जेड फॉर्मूला कभी मत भूलें, जब भी कार्डिया एग्जामिन कर रहे हो तो आप ऐसे ही पैटर्न से चलें, तो आपको हमेशा याद रहेगा कि मुझे 4 जगह रखना है। और आप चारों जगह रख रहे हो स्टेथो, और आपने यहाँ सबसे पहले स्टेथो रखा, मैं स्टेथो ही लेकर आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे यहाँ, जैसे ये मेरा स्टेथो है, तो आप एग्जामिन कर रहे हैं, आपने स्टेथो यहाँ रखा, तो आपको यहाँ लुप डुप लुप डुप लुप डुप लुप डुप, फिर आप यहाँ आए, लुप डुप लुप डुप
लुप टुप लुप टुप लुप ट्रुप लुप ट्रुप लुप ट्रुप लुप ट्रुप लुप टुप लुप टुप लुप टुप। तो आपको कहाँ पैथोलॉजी मिल रही है अब? ट्राइकस्पिड वॉल्व पे। तो आप एनाटॉमिकली आप जेड देख रहे थे, लेकिन जब आपका स्टेथो ट्राइकस्पिड पर पड़ा, ट्राइकस्पिड ऑस्कल्टेटरी एरिया पर पड़ा, तब आपको बाकियों से साउंड अलग सुनने को मिला। तो आपको मिला जस्ट लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम एट 4th ICS। इसका मतलब है आपको पहले से पता होना चाहिए कि इस एरिया में किस वॉल्व का साउंड आता है, वाइब्रेशन आता है, ट्राइकस्पिड। तो आप क्लियरली कहोगे कि ट्राइकस्पिड वॉल्व में कोई दिक्कत है, इको कराइए तो और ज्यादा क्लियर होगा। ऐसे ही अगर आप स्टेथो यूज करते हो, आपने यहां रखा, यहां, और एक चीज और याद रखो, ऐसे बिल्कुल मत समझना कि अगर ट्राइकस्पिड वॉल्व खराब होगा तो ये ट्राइकस्पिड खराब हुए वॉल्व का मरमर यहां नहीं आएगा, पल्मोनरी पर या ऑर्टिक पर नहीं आएगा, या मिट्रल पर नहीं आएगा। इनका वाइब्रेशन वहां तक ट्रांसफर हो सकता है, लेकिन आप कैसे पहचानोगे कि ये ट्राइकस्पिड का है या मिट्रल का ही है? आप सोचो कोई मरमर है, आपको सब जगह उसका मरमर आ रहा है, तो आप चारों वॉल्स पे रखेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं तो उसका लाउडनेस बढ़ेगा। तो जिस वॉल्व पर ज्यादा लाउड सुनाई दे, हम लोग उसी वॉल्व का मानते हैं साउंड। तो ये कंफ्यूज नहीं होना कि सर तो बता रहे थे कि इसका यहां होगा, यहां नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। साउंड उसका ट्रांसफरेबल साउंड आ सकता है, लेकिन अगर ये वॉल्व खराब होगा तो इस एनाटॉमिकल एरिया पे ज्यादा लाउड आएगा, यहां पर इसका साउंड कम आएगा। और अगर ये खराब होगा तो इस पर ज्यादा लाउड आएगा, यहां कम आएगा। तो साउंड हो सकता है पूरे चेस्ट में आ जाए, लेकिन जो खराब होगा उसके एनाटॉमिकल एरिया में ज्यादा लाउड आएगा। तो हम लाउडनेस नोट करते हैं। क्लियर? तो हम लाउडनेस नोट करते हैं, फिर हम कंफर्म होते हैं कि कौन सा वॉल्व हो सकता है जो इन्वॉल्व है। बहुत बार 2 वॉल्व खराब होते हैं, कोई जरूरी नहीं कि एक ही वॉल्व खराब हो, 3 4 सारे वॉल्व खराब हो जाते हैं। तो अगर सोचो किसी के 2 वॉल्व खराब है, ट्राइकस्पिड और मिट्रल दोनों खराब है, तो आप स्टेथो रखोगे तो ट्राइकस्पिड पर लाउड आएगा, हो सकता है यहां रखो तो यहां भी मरमर सुनाई दे, लेकिन यहां आपको उतना लाउड नहीं मिलेगा जितना ट्राइकस्पिड एरिया में। फिर मिट्रल में रखोगे तो मिट्रल में भी लाउड मिलेगा, क्योंकि मिट्रल भी खराब है। तो हो सकता है दोनों में बराबर लाउडनेस मिले, तो मतलब दोनों फिर खराब होंगे। समझ में आ रही बात? बाकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन आप आगे के लिए बढ़ाएंगे। आप वहां लिख दोगे कि मरमर प्रेजेंट एट ट्राइकस्पिड एरिया एंड मिट्रल एरिया। और ज्यादा आप डिस्क्राइब करना चाहते हैं तो लिख दीजिए कि मरमर प्रेजेंट एट जस्ट लेटरल साइड ऑफ द स्टर्नम ऑफ लेफ्ट साइड एट 4th ICS। ब्रैकेट में लिख दो ट्राइकस्पिड एरिया, और मिट्रल का एरिया लिख दो। फिर आप रिफर कर दीजिए कार्डियोलॉजिस्ट को। और अगर आप देखना चाहते हैं इस केस को, तो उसके नीचे आप लिख दीजिए रिव्यू आफ्टर कार्डियोलॉजिकल डिपार्टमेंट एडवाइज। तो आप उस पेशेंट को भेजिए कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में, कार्डियक डॉक्टर के पास, कि वहां से इस पेपर को, इस बीमारी को दिखाकर एक बार आइए, फिर मेरे पास आइए। अगर वो कहेंगे तो मैं इसको ट्रीट कर सकता हूं। या वो जब एडवाइस करता है तो आपको अगर लगता है कि मैं इसमें कुछ कर सकता हूं तो आप रोकते हैं, रिलीव करते हैं, नहीं तो आप उसको रिफर कर देते हैं कार्डियोलॉजिस्ट के पास। वैसे हम लोगों के पास वॉल्वुलर हार्ट डिजीज के लिए कुछ नहीं हो, कार्डियोलॉजिस्ट को ही देखना चाहिए, जनरल फिजिशियंस की बात नहीं है ये। तो हमारा क्या काम है? मरमर को डायग्नोस करके रिफर करना। कहाँ? कार्डियोलॉजिस्ट के पास, ना कि हम उसको ठीक करने में लग जाएंगे। क्लियर?